तो फ्रेंड्स, ये मेरा हाइड्रो एक्सट्रैक्टर है। बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो गया था। लूज़ तो पहले से ही था, लेकिन अभी तो इतना ज़्यादा लूज़ हो गया है कि उसको खाली भी अगर घुमाएंगे तो भी आवाज़ कर रहा है। खाली घूमने में इतना आवाज़ कर रहा है, और कपड़े डालो तो घूम भी नहीं रहा है। ऐसा प्रॉब्लम आ गया था इसमें भी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मेरा हाइड्रो ऑलमोस्ट बंद हो गया था। कुछ ही उससे काम ही नहीं हो रहा था बिल्कुल भी, और मुझे रोज़ काम लगता है हाइड्रो एक्सट्रैक्टर का। मेरे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये मैंने लिया था दिल्ली से राकेश कुमार जी से। फिर मैंने उनको एक वीडियो क्लिप भेजा कि देखो इसमें ये प्रॉब्लम आ गया है। एक वीडियो क्लिप मैंने ग्लोबल लॉन्ड्री इक्विपमेंट वालों को भी भेजा। दोनों ने कहा कि सर उसका रबर टूट गया होगा। तो राकेश सर जी ने मुझे कहा कि इस हाइड्रो को आप पूरा खोल लीजिए, उसको उल्टा कर दीजिए, और उल्टा करने के बाद में सेंटर का जो नट होता है ना, वो अगर लूज़ हो गया है तो उसे टाइट कर दो, या फिर रबर टूट गया है तो भी वो नट निकालना पड़ेगा और वहाँ से एक रबर निकालना पड़ेगा। तो वो करके देखिए। तो मैंने सोचा कि चलो टूट गया होगा तो रबर निकाल लेंगे, और अगर लूज़ होगा तो टाइट कर देंगे उस नट को। तो मैंने ये हाइड्रो एक दिन मेरा लग गया, उसको पूरा फाउंडेशन से निकाला। मैंने अकेले ने उसको उल्टा किया, सारा कुछ, क्योंकि दूसरे दिन मुझे काम करना था साड़ियों का, ड्राई क्लीनिंग का, तो करना ही पड़ा मुझे अर्जेंटली। तो मैंने उसको उल्टा किया, और उसका जो नट था वो मैं आपको अभी एक वीडियो क्लिप में दिखाऊंगा। अभी इसके बाद में वो भी दिखाऊंगा किस तरह से उसको टाइट किया है, तो वो भी आप देख लीजिए। ये वीडियो बनाने का मेरा मोटिव यही है कि इस तरह के हाइड्रो अगर आपके पास होंगे, उसमें लूज़ हो गया होगा या कुछ भी प्रॉब्लम। अभी मेरे मनीष सियानी जी दोस्त हैं जोधपुर राजस्थान के, उनके हाइड्रो में बेल्ट टिकता नहीं है, बेल्ट उतर जाता है, बहुत ही जल्दी जल्दी उसका बेल्ट उतर जाता है। तो मेरे ख्याल से उसमें भी यही प्रॉब्लम होगा। आप नीचे का नट जो होता है वो टाइट करके देखिए, जैसे मैंने किया, फिर आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मैंने तो पूरा हाइड्रो खोल लिया अच्छे से, मोटर भी निकाल ली थी उसकी, और फिर अभी मेरा हाइड्रो किस तरह से वो मैं आपको दिखाता हूँ। और ये वीडियो पूरी देखिए फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा स्पेशल नहीं है, लेकिन मेरे जैसे लॉन्ड्री ओनर होंगे जिनके पास इस तरह के अगर हाइड्रो होंगे पुराने से पुराने, तो इसमें अगर ऐसा प्रॉब्लम आया तो आप भी अपना प्रॉब्लम इस तरह से सॉल्व कर सकते हो। बस यही मेरा मोटिव है। मुझे मालूम है इस वीडियो को ज़्यादा व्यूज़ नहीं आएंगे, लेकिन जिन लोगों को ये वीडियो काम की लगी, मेरे जैसे छोटे मोटे लॉन्ड्री ओनर्स को, तो प्लीज़ मेरे मोटिवेशन के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कीजिए, और कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी वो पूरा फिटिंग करके हाइड्रो किस तरह से मेरा हो गया है अभी। तो फ्रेंड्स, यह हाइड्रो हमारा इस तरह से एकदम टाइट हो गया, अभी हिल भी नहीं रहा है। और एक बात है फ्रेंड्स, मैंने लास्ट जब मैंने ये हाइड्रो नया नया लिया था तो मैंने एक वीडियो बनाई थी। हाइड्रो मैंने ऐसे ही घुमा के दिखाया था। फिर मेरे एक सब्सक्राइबर फ्रेंड ने कहा कि सर आपका जो हाइड्रो है ना एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। तो ये एंटी क्लॉकवाइज क्यों घूमता है, इसका रीज़न भी मुझे पता चला। ये जो नीचे, ये जो सेंटर का जो नट होता है ना नीचे से, उसको हम क्लॉकवाइज घुमाते हैं जब वो टाइट होता है।
अगर ये जो ड्रम है ये भी अगर क्लॉकवाइज घूमेगा तो नीचे से नीचे का जो नट है ना, बहुत दिनों बाद घूमने के बाद में नीचे का जो नट है ना वापस से लूज हो जाएगा और ये इस तरह से ये भी ड्रम लूज हो जाएगा। इसीलिए नीचे का जो नट है वो क्लॉकवाइज है, जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा तो देख लीजिए अच्छे से। तो वो जो नट है ना क्लॉकवाइज घुमाने से टाइट होता है और ये हाइड्रो ये एंटी क्लॉकवाइज घूमता है। इसका और एक, अभी जब मैं रतलाम गया था तो उनके पास भी बहुत ही बड़े बड़े हाइड्रो थे, तो उनके ऊपर एक स्टिकर पे लिखा हुआ था कि ये हाइड्रो एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। तो मैंने भी सोचा कि चलो एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, लेकिन रीज़न क्या है उसका? तो रीज़न यही है, सेंटर नट जो होता है जिसके ऊपर पुल्ली बोलते हैं उसको, जिसके ऊपर ये हाइड्रो का अंदर का जो बास्केट है वो खड़ा रहता है, तो उसको नीचे से क्लॉकवाइज घुमाने के बाद में वो टाइट होता है। हाइड्रो का जो बास्केट है वो एंटी क्लॉकवाइज घूमता है। तो बस यही एक रीज़न है, ऊपर का जो बास्केट है वो एंटी क्लॉकवाइज घूमता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए, और कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और इसके बाद में अब थोड़ी सी एक वीडियो आएगी तो उसको आप रिवाइंड करके देख लीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने मेरा हाइड्रो निकाला था, हाइड्रो की जगह है ये, और इसकी मोटर भी दिखाऊंगा मैं आपको किस तरह से मोटर मैंने अलग से निकाल के रखी है। ये फाउंडेशन का नट है जो पूरा ही निकल गया अंदर से, ये एक और है, और यह हाइड्रो है, ये जो नट है ये लूज़ हो गया था, तो ये मैंने टाइट किया है उसको वापस। इससे भी ज़्यादा मैंने टाइट किया है, उसकी तो मैं वीडियो क्लिप नहीं बना पाया, लेकिन ज़्यादा टाइट किया है, और ये मोटर है। तो फ्रेंड्स, ऐसी वीडियोज़ मैं रेगुलरली लाता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नीचे जो रेड कलर का बटन आता है सब्सक्राइब का, उसको क्लिक कर देना, उसके बाद में बेल नोटिफिकेशन आएगा, उसको भी क्लिक कर देना, और चाहो तो और एक बार वीडियो रिवाइंड करके देख सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कीजिए और वीडियो को भी लाइक कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।